अरे हमने जानी काया संग चलेगी चाई सोमन मन प्राण काया क्यों रोई अरे छोड़ी चलो निरंजोई अरे हमने जानी काया संग चलेगी ताई सुमन मन रोई अरे ऊंचे नीचे महल दो मेला परीक्षित महाराज अरे ऊंचे नीचे महल दो मेला अरे गाय भैंसी और घोड़ी अरे सांप परेगी चिड़िया छोड़ी घर बेटन की छोड़ी संग जावे वो बताया है नंगे आए जगत में कछु नहीं लाए साथ सब धन यही रह जाओगे जाओगे खाली क्या बात है अरे ऊंचे नीचे महल दो मेला गाय भैंसी और घोड़ी अरे सांप परेगी चिड़िया छोड़ी घर पे चोरी अरे काहे पहुंच की मैया रोए डॉक्टर साहब और काहे पहुंच की गोरी अरे काहे पहुंचा तो भैया रोए बिछुड़ गई किसके लिए रोती है मैया किसके लिए रोती है और भैया किसके लिए रोता है वो बताया अरे लाड़ प्यार जकी मैया रोवे अरे लाड़ प्यार जकी मैया रोवे सोप मौज जकी गोरी अरे रण खेतों में भैया रोवे बिछुड़ी गई अपनी छोरी जब बेटा नौकरी करके आता है ना तो मैया तो मौकी तरफ देखती है और महाराज पत्नी हाँ काले क्या कितना कमाई के लाए हो अबे हम जहाँ चिल्ला रहे तो हमारी अर्धांगिनी देख रही होगी वहां से लेके आ रहे होंगे अरे काहे मौजती मैया रोवे और काहे मौजती गोरी अरे काहे मौजत भैया
भुजा टूट गई। आजकल भक्तों भाई भाई में प्यार नहीं है। एक पिता के दो बेटा थे। जब दो भाई थे, एक बड़ा था एक छोटा था। महाराज परीक्षित महाराज इधर ध्यान दें। ए परीक्षित महाराज इधर ध्यान दें। जब दो थे, एक तो नौकरी में लग जाता है, दूसरा गरीब था। जब गरीब था ना, उन दोनों की शादी हो गई। देखिए दरार कौन बनाता है भाइयों के बीच में? पत्नियां आके दरार बना देती हैं। एकदम ऐसे कान भजेगी कि भाई भाई को खड़ा होना मुश्किल पड़ता है। जब उन दोनों की शादी हो गई, दोनों की पत्नियां घर में आ गई, समय बीतीता चला गया महाराज, बच्चे भी हो गए। एक